स्मार्ट 110 सीसी के ऊपर अपना ये वीडियो रहने वाला है, खासकर टाइमिंग चेन को लेकर, क्योंकि इसमें टाइमिंग चेन का काफ़ी प्रॉब्लम आता है। बाइक के अंदर प्रॉब्लम क्या रहती है कि हर बार कस्टमर इसमें टाइमिंग चेन डलवाता था, और ये बाइक आई थी मेरे पास करीबन 2 साल पहले, और मैंने इसका फुल इंजन हल किया था। और फुल इंजन के अंदर कस्टमर का ये कहना था कि जो इसमें टाइमिंग चेन किट होता है उसका सॉल्यूशन परमानेंट किया जाए, यानी कि जो इसमें टाइमिंग चेन डलती है बार बार, तो उसका सॉल्यूशन परमानेंट किया जाए और वो टाइमिंग चेन इसमें ना डले। तो इसके इंजन के अंदर मैंने थोड़ा बहुत करेक्शन किया था। तो उसके बाद में आज ये बाइक पूरे 2 साल हो गई है इस बाइक का इंजन हल किए हुए। तो इस बाइक में टाइमिंग चेन साउंड का प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। स्प्लेंडर, डिलक्स, डॉन, जो इन सोसेसी बाइक के अंदर जो टाइमिंग चेन किट डालते थे वही टाइमिंग चेन इसके अंदर डलता था, लेकिन इसमें मैंने करेक्शन क्या किया कि मैंने इसका इंजन हल किया, तब मैंने इसके अंदर एक करेक्शन किया। यहाँ पे जो ये वाला सिलेंडर किट होता है, तो ये वाला सिलेंडर किट मैंने इसमें बदल दिया, यानी कि न्यू मॉडल का डाल दिया इसमें। और यहाँ पे ये टेस्नर आता है, ये मैंने अलग से लगाया है। और ये आई स्मार्ट 110 सीसी 2017 का मॉडल है। तो जो पुराने मॉडल के अंदर बाइक आती थी, तो उनके अंदर जो कंपनी है उसने सभी बाइकों में इसी प्रकार की टाइमिंग चेन किट वाली बाइकें लॉन्च की थी, यानी कि इसके इंजन के अंदर, जिसमें ये खड़ा इंजन है, और इसके अंदर जो स्प्लेंडर, डिलक्स, डॉन में जो टाइमिंग चेन किट लगता था, वो टाइमिंग चेन किट इसमें जो खड़े इंजन के अंदर है वो सक्सेस नहीं हो पाता था, यानी कि जल्दी जल्दी ख़राब हुए जा रहा था। तो इसमें हमने किया क्या कि एक तो यहाँ पे ये वाला सिलेंडर किट बदल दिया, और इसके अंदर मैंने कुछ करेक्शन किया है। तो मैं फ़िलहाल के लिए जो इसका ये वाला बॉक्स होता है इसको ओपन करता हूँ, और मैं आपको पूरी डिटेल के अंदर बताता हूँ कि मैंने इसके अंदर क्या करेक्शन किया। और आपको जो टाइमिंग चेन किट का साउंड है वो प्रॉपर बनाए रखने के लिए ऐसे पार्ट्स हैं जो आपको नए डालने होंगे। तो आपको जो इसमें टाइमिंग चेन साउंड है उसकी प्रॉब्लम को आप किस प्रकार से परमानेंटली और ईज़िली आप सोल्व कर सकते हो, और इसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली। आप इसे किसी भी शॉप पे करवा सकते हो। और ये जो मैं इसमें वीडियो के अंदर है, जो इसके टाइमिंग पैड है, पट्टे हैं, उनके स्क्रीनशॉट लगा दूंगा। इसमें दोनों पैड लगे होते हैं, उनके मैं पार्ट नंबर डाल दूंगा इसके अंदर। तो फ़िलहाल के लिए मैं इसे ओपन करता हूँ। मैंने कुछ इस प्रकार से जो इसका सेल्फ का पूरा सिस्टम है उसे ओपन कर लिया है। ये देख सकते हो, ये इधर सेल्फ की गिरारियाँ हैं, और ये देख सकते हो यहाँ पे ये मैंने इसके अंदर ये वाला पैड लगाया है, और एक यहाँ पे ऊपर से, यहाँ से ऊपर से नीचे एक पैड लगता है यहाँ पे सिलेंडर के अंदर। तो जो ये वाली गिरारी है अपनी ऑयल पंप वाली, इसके ऊपर लगता है। पहले यहाँ पे ये देख सकते हो, यहाँ पे जो गाइड रोलर होता है वो लगा होता था। तो मैंने जो इसका ये वाला सिलेंडर किट है इसे बदल दिया, और यहाँ पे ये टेस्नर लगा दिया। इसका आपको करेक्शन किस प्रकार से करना है वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो ये देख सकते हो, ये यहाँ पे जो अपने स्प्लेंडर में जो यहाँ पे टाइमिंग घोड़ा आता था उसका ये वाला बोल्ट है। इसको मैंने काट कर कुछ इस प्रकार का जुगाड़ बनाया था। तो मैं आपको इसे खोल कर दिखा दूँ, तो मैं इसे ज़रा इसे खोल लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि मैंने इसका जो सिस्टम है वो किस प्रकार से बनाया था। तो ये 17 नंबर वाला जो बोल्ट आता था वो वाला बोल्ट लगा हुआ है इसके अंदर। तो ये मैंने कुछ इस प्रकार से इसे ओपन कर लिया। ये देख सकते हो, जो ये वाला बोल्ट था यही बोल्ट मैंने यहाँ पे लगाया है, ये देख सकते हो ये वाला। तो इसका जो यहाँ पे 17 नंबर की जो डेबरी लगी होती है उसको मैंने कट करवाया था इसके ऊपर ग्लेंडर से, और उसको इस प्रकार से यहाँ पे फिट किया था, ठीक है। और इसके नीचे मैंने एक वार्सल भी लगाया था। ये इस प्रकार के जो डबल वार्सल आते हैं ये मैंने इस बोल्ट के आगे लगाए थे, यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे लगाए थे मैंने। और ये वाला टेस्नर है, एक टेस्नर ये लगाया था इसमें। तो ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी में आता है, और इसका आप टाइमिंग चेन का परमानेंट सॉल्यूशन इस प्रकार से कर सकते हो, यानी कि एक टाइमिंग पैड ये लगाना है आपको यहाँ पे, और एक ऊपर से नीचे लगाना है, और ये टेस्नर लगाना है यहाँ पे, यानी कि पूरा सिस्टम जो न्यू मॉडल वाला होता है वो करना वाले पार्ट्स है दो। एक तो ये वाला पैड, और एक यहाँ पे लगाया है मैंने, जो वो आपको मैं दिखा नहीं सकता क्योंकि पूरा इंजन खोलने पे यदि वो दिखेगा तो मैं इसका पूरा इंजन खोल नहीं सकता, यानी कि हाफ इंजन खोल नहीं सकता। तो मैंने आपको नॉलेज पर्पज़ के लिए कि भाई इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं आने वाली। और मैंने तकरीबन 2 साल पहले जो इसका
फुल इंजन ओपन किया था और मैंने इस प्रकार से इसमें करेक्शन किया था। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप इस प्रकार से इसमें यदि आपके पास या आपके कस्टमर के पास यदि कोई iSmart 110 सीसी जो ओल्ड मॉडल बाइक हो, यानी कि न्यू मॉडल से पहले का, जिसमें स्प्लेंडर, डॉन और HF डिलक्स जैसे टाइमिंग चेन किट डलता है, आप उसके अंदर ऐसा सिस्टम कर सकते हो। और ये बिल्कुल ईजीली है और आप इसे आसानी से कर सकते हो। ये पैड और जो इसके पार्ट नंबर है वो मैं स्क्रीन पर दे दूँगा, और जो इसके प्राइस है वो भी मैं आपको स्क्रीन पे बता दूँगा, ताकि आपको जो पार्ट नंबर है उसके अकॉर्डिंग आपको इन्हें ढूंढने में आसानी हो। और जो ये वाले टाइमिंग पट्टे हैं दोनों, ये मैंने जयपुर से मंगवाए थे। जयपुर में आपको कोई सा भी शोरूम है उस पर आपको बिल्कुल ईज़िली मिल जाएगा। तो आप वहाँ से इसे परचेज़ कर सकते हो। अपने दोस्तों के पास भी इसे शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्तियों के पास ये वीडियो पहुंच सके और वो भी अपनी बाइक के अंदर इस प्रकार का सिस्टम करवा कर टाइमिंग चेन किट का साउंड होता है उस प्रॉब्लम को आसानी से ख़त्म कर सके। तो आप इस प्रकार से जो iSmart 110 सीसी बाइक है उसकी टाइमिंग चेन किट का साउंड इस प्रकार से ईजिली और आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हो। करेक्शन क्या करना होगा? करेक्शन 3 करने होंगे। एक तो ये आपको सिलेंडर किट बदलना है इसके अंदर, और एक ये वाला पट्टा और ये पट्टा यहाँ पे अंदर लगता है, जो उसकी इमेज भी मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दूँगा, तो आप उसको बिल्कुल आसानी से ख़रीद सकते हो। और इसके अंदर जो टाइमिंग चेन होती है वो iSmart 110 सीसी वाली टाइमिंग चेन लानी है आपको, तो ये प्रॉब्लम कभी भी नहीं आने वाली। तो इसके अंदर मैंने पूरे 2 साल पहले जो इसमें ये वाला सिस्टम किया था, और आज भी बाइक के अंदर कोई दिक्कत नहीं है। तो वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए।